क्या हो रहा है? चैम्बर चेंज हो रहा है। चैम्बर चेंज हो रहा है ये कुछ। कितने में चेंज हो रहा है? प्राइस कितनी है? 8,000। 8,000। कितनी होगी इसकी? इसकी लाइफ कितनी होगी? तकरीबन 8 से 10 साल। अच्छा, जी सर। नहीं, अब मैं थोड़ा काम कर रहा था फ्रिज का, तो इसलिए थोड़ा मसरूफ था। वो तो मैं ठीक है।